السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز السامعين والناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے روزے قبول کریں، آپ لوگوں کی تراویح، آپ کی نمازیں، آپ کے صدقے خیرات اور زکوٰۃ جو ہیں اللہ قبول فرمائے، اور جو لوگوں نے ماشاءاللہ اس مہینے میں عمرے کا جو ہے ارادہ کیا یا عمرے کے لیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے عمروں کو قبول فرمائے، مزید توفیق دے. اور الحمدللہ جو لوگ ہمارے مسلمان بھائی بہن جو ہے پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور کرے، جو مریض ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کامل عطا فرمائے، اور جو اس مہینے میں جن کی وفات ہوئی اللہ تعالیٰ ان کے جو ہے درجات بلند کریں، جنت میں جو ہے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور دنیاوی جو لذیذیں اور گناہوں کو اللہ معاف کرے، آمین ثم آمین. سوال یہ تھا کہ کیا کوئی شخص جس کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کے بدلے ہم عمرہ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ اور یہ سوال ایک خاتون نے کیا تھا، جس کا جواب میں عام سب کے لیے دوں گا، مرد اور عورتوں کے لیے بھی. خاتون نے یہ کہا تھا کہ میں جو ہوں میری امی کی طرف سے جو ہے عمرہ کرنا چاہتی ہوں جو وفات پا چکی ہے، اور دوسرا سوال ان کا یہ تھا کہ یہ پیسہ جو مجھے ملا ہے عمرے کا وہ ہمارے سارے لوگوں نے مل کے جاننے والوں نے رشتہ داروں نے جمع کر کے دیا، تو کیا میں اس پیسے سے عمرہ کر سکتی ہوں کہ نہیں؟ تو میں جو ہوں ہمارے علماء اور بزرگ حضرات جو مفتی ہیں اور جو ماشاءاللہ صاحب علم ہیں ان سب کے فتاوے اور جو بھی ان کے جوابات ہیں ان کا احترام رکھتے ہوئے میں یہ ضرور کہوں گا کہ قرآن سے بھی اور حدیث سے بھی کوئی بھی صحیح اور واضح ہمیں دلیل نہیں ملتی کہ عمرہ بدل جو ہے کر سکتے ہیں، یعنی کسی وفات پانے والے شخص کے لیے، یا کوئی جو دنیا میں زندہ ہے اور وہ نہیں کر پا رہا تو اس کے بدلے ہم جا کے عمرہ کر سکتے ہیں کہ نہیں، اس کی کوئی پہلی تو کوئی دلیل نہیں ہے. ہمارے علماء نے قیاس کیا ہے، اجتہاد کیا ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اس کا اجر ثواب دے. بعض لوگوں نے جواب لوگوں کی دل کو خوش کرنے کے لیے، خوش دلی کے لیے کیا ہے، تو میں جو ہوں الحمدللہ مجھے کوئی اعتراض نہیں. جو بھی آپ میں سے جو شخص کسی بھی عالم کے ماشاءاللہ فتوی سے متفق ہیں، آپ راضی ہیں، تو بسم اللہ کریں الحمدللہ. لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اگر یہ میری ذات کے ساتھ اگر کوئی مسئلہ آئے، یا تو یہ مجھے کہے کہ میں اپنے والد کی طرف سے، یا میں جو ہوں اپنی والدہ کی طرف سے، یا کوئی بھی ایسا شخص جو میرے خاندان کا ہو، اگر اس کے لیے میں عمرہ کرنے جاؤں تو یہ میرا اپنا مسئلہ ہے کہ یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ عبادت ہے، اور عبادت جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ زندگی کے اندر مکمل ہو چکی تھی. اور میں سب ان آیتوں کو نہیں پیش کرنا چاہتا ہوں کیونکہ سب قرآن میں واضح ہے، لیکن یہ میں ویڈیو مختصر سے کم میں اس کا مسئلہ حل کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن و حدیث میں کہیں پر بھی حج کا ذکر ضرور ہے، لیکن حدیث عمرے کا کہیں ذکر واضح طور پر نہیں ہے کہ ہم عمرے کو جو ہے کسی کے بدل کر سکتے ہیں کسی کے طرف سے. لوگوں نے مقارنہ کیا ہے عمرے کو حج کے ساتھ، حج کو عمرے کے ساتھ، تو ٹھیک ہے میں اس کے لیے منع نہیں کرتا ہوں. اگر آپ جو ہے ایسی حج کریں جس میں عمرہ شامل ہو، کیونکہ ایسی بھی حج ہے جسے حج افراد کہتے ہیں، اس میں عمرہ شامل نہیں ہوتا، وہ حج مکمل ہو جاتی ہے لیکن اس میں عمرے کی ضرورت نہیں ہوتی. حج قران، حج تمتع، اس میں عمرہ ہوتا ہے. تو اگر کوئی اس قسم کی حج کی نیت کر رہا ہے کسی کے بدلے، تو وہ تو انشاءاللہ جائز ہے، اس میں عمرہ بھی ہو جاتا ہے. لیکن حج کو الگ کر کے، عمرے کو الگ کر کے، عمرے کو وہ مقام دیں جو حج کے بارے میں آیا ہے، تو یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ صحیح نہیں ہے. باقی جو آپ لوگوں کی مرضی ہے اس پر عمل کریں تو کریں، نہ کریں تو جو عالم سے بھی آپ کو جو ہے مطمئن ہو چکے ہیں ان کے فتووں سے یا ان کی دلائل سے تو الحمدللہ. لیکن میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں، یہ دلیلیں کہیں بھی نہیں ہیں، نہ قرآن سے نہ حدیث سے، کہ آپ عمرہ کسی کے بدلے کر سکتے ہیں. میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں. لوگ قیاس کر رہے ہیں قرآن حج کو عمرے سے، عمرے کو حج کے ساتھ، تو اسی لحاظ سے میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ
हज और उम्रे में फर्क है, क्योंकि हज फर्ज है और उम्रे को अगर अलग कर दें तो उम्रे का हर हुक्म फर्ज में नहीं आता। इसी तरह जैसे नमाजें फर्ज हैं, लेकिन जोहर की नमाज आप पढ़ेंगे 4 रकात, ये फर्ज है, लेकिन इसके अलावा जो सुन्नतें हैं आगे और पीछे की, जो 6 रकातें हैं, 2 पहले हैं या 4 पहले हैं और 2 बाद में हैं, ये जो जोहर की जो सुन्नतें हैं, फजर की 2 रकात की सुन्नतें हैं, मगरिब के बाद की 2 हैं, ईशा के बाद की 2 हैं, ये फर्ज नमाजों के हुक्म में नहीं आती। अगर आपने जो है मुसलमान होने की हैसियत से फजर की 2 फर्ज नहीं पढ़ी, सिर्फ फजर की 2 सुन्नतें पढ़ी हैं, अल्लाह कबूल नहीं करेगा, क्योंकि फर्ज जरूरी है, सुन्नतें जरूरी नहीं है। इसी तरह जो है अगर आपने रमजान के रोजे नहीं रखे, बाकी 11 महीने के सारे नफली रोजे रख लिए, तो अल्लाह वो रोजे कबूल नहीं करेगा, क्योंकि जो फर्ज है वो तो आप नहीं कर रहे। इसी तरह से एक इंसान जो सालाना जो उस पर ज़कात फर्ज हो जाती है वो अदा नहीं कर रहा है, और बाकी पूरे जो है 300 महीने के जो है 300 यानी 11 महीने जो है वो सदके खैरात कर रहा है, या जिस दिन उसे ज़कात देनी उस दिन नहीं देता, बाकी सारे दिनों में जो है 364 दिन जो है वो ज़कात दे सदके खैरात कर रहा है, ज़कात नहीं देता, तो ये कबूल नहीं होता, क्योंकि वो फर्ज है। ये 5 हमारे अरकान है, शहादा है यानी कलमे शहादत है, नमाज फर्ज है, रोजा फर्ज है, हज फर्ज है और जक़ात फर्ज है। तो जो रोजे हैं वो रमजान के रोजे हैं, जो हज है वो साल जिंदगी में एक बार फर्ज है। इसी तरह से रमजान नमाजें जो है वो 5 दिनों पर रोजाना 5 वक्त की नमाजें, जो 5 फर्ज हैं वो 2 रकात फजर की फर्ज है, 4 रकात जोहर की फर्ज है, 4 रकात असर की फर्ज है और 3 रकात मगरिब और 4 रकात ईशा की, ये फर्ज नमाज है, ये इसका अदा करना जरूरी है। इसके आगे पीछे सुन्नत अगर नहीं पढ़ेंगे तो इससे मसला फर्क नहीं पड़ता। तो उम्रे का मसला मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि लोगों को शायद जो है इस चीज का दुख हो के शेख साहब ऐसा क्यों कह रहे हैं, नहीं मैं सही कह रहा हूँ कि उम्रे को अगर अलग कर दें तो उम्रे की कोई हैसियत शरी तौर पर फर्ज और गैर फर्ज में नहीं आती, वो एक नफली इबादत में शामिल हो जाता है। लेकिन और वह अतीमुल हज वल उम्रत लिल्लाह, जो सूरह बकरा की आयत है, इसमें पहले हज को फिर उसके साथ उम्रे को अल्लाह ने जोड़ा है, अगर अलग कर दें तो दोनों के हुक्म अलग हो जाते हैं, तो ये जरा ख्याल रखें। और एक इंसान अगर हज भी करने जा रहा है और ये सोच के जा रहा है मैं ये नफली हज कर रहा हूँ, फर्ज नहीं कर रहा हूँ, उसने फर्ज किया नहीं है पहले, तो उसकी नीयत के हिसाब से उसको जो है उसकी फर्ज हज बाकी रहेगी, ये याद रखना, फर्ज हज उसकी वो इस तरह नहीं कि उसने अपनी जिंदगी का फरीदा जो है अदा कर दिया, नहीं। अच्छा, अब दूसरा मसला मुझे जो बड़ा सख्त मसला है जो वाजे करना चाहता हूँ, देखिए अल्लाह का दीन है, इसमें मजाक नहीं है। अगर कोई शख्स दुनिया की जिंदगी में, चाहे वो आपके बाप हो, माँ हो, भाई हो, बहन हो, बेटे हो, बच्चे हो, या खानदान का कोई भी शख्स हो, या यार हो, दोस्त हो, या बीवी हो, या शोहर हो, तो ये मैं अपने साथ शामिल करके बोल रहा हूँ, चाहे वो सारे रिश्तेदार मेरे भी क्यों ना हो, अगर उन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर दीन से कोई लगाव नहीं रखा था, दीन से उनको कोई चाहत नहीं थी, दीन से कोई उन्होंने सीखने की मोहब्बत की नहीं की थी, जितना कुरान कभी सीखा ना, कुरान सीखने का शौक हुआ ना, कुरान पढ़ने का ना उसके मुताबिक अमल का शौक हुआ, ना नमाजों का कोई इस तरह का उनके साथ जो है लगाव था, ना रोजों से, ना हज से, ना जक़ात से, ना किसी, वो अपनी जिंदगी ऐसे एक आम लोगों की जिंदगी गुजारते रहे, और आम तौर पर ऐसे लोग जो है वो बाज़ दफ़ा इनकार भी करते हैं जब उन्हें समझाया जाए या बताया जाए, तो ऐसे किस्म के लोग जो है अगर इस दुनिया से चले जाते हैं तो याद रखें कि आप उनके लिए पूरी जिंदगी इबादत करते रहे, या लोगों को लगा दें पैसे लाकर उनके बस जो है कुरान का खत्म करवाते रहे, हर महीने हर रोज करवाते रहे, लाखों करोड़ों रुपया खर्चा भी करें, हजारों लोगों को आप उनके बदले हज में भेज दें, चलो जाओ हज पे, ये हम इतना पैसा दे रहे हैं, तो फला के हक में जो है आपने ये सदके खैरात या नफली रोजों के लिए लोगों को या फिदिया देना शुरू कर दिया है, तो ये वाजे है, ये मैं सारे लोगों से कह रहा हूँ, आप किसी भी आलिम से कह दें इसके बारे में क्या दलील है, तो अगर वो दलील दे दें तो आप उन पर अमल करें, लेकिन मैं वाजे तौर पर ये कहता हूँ कि जो शख्स, ये सही मुस्लिम की रिवायत है, वाजे तौर पर है कि जो शख्स
अपने जिंदगी के अंदर अपने आमाल को जो है उसने ऐसे नहीं किए जो उसको आखिरत में काम आएंगे। तो वो खानदानी ताल्लुक, खानदानी हमदर्दी, खानदानी मदद, ये वो चीजें काम नहीं आएगी। जो शख्स दुनिया के अंदर इल्म नहीं सीखता था, नहीं सिखाता था, नहीं अमल करता था और कोई अहमियत नहीं थी, चले पढ़ा लिखा ना भी हो लेकिन माशाल्लाह शरीयत का पाबंद था, तो वो शख्स अगर उसने कोई कोताही रह गई है फर्जियत के अंदर, हज करने का इरादा था हज नहीं कर सका और उसे जो है माशाल्लाह रोजे रखने थे रोजे नहीं रख सका और कुछ रोजे कजा हो चुके थे और उसकी कजा नहीं कर सका, तो ये सारी रिवायतें हदीसों से साबित है कि इसके बदले जो है हम इसका जो है कफारा दे सकते हैं, फिदिया दे सकते हैं, इसके बदल कुछ कर सकते हैं। रोजे छूट गए तो किसी के हक में, हम वो अगर रोजेदार इंसान था, नेक था, उसने नहीं मुकम्मल कर सका अपनी जिंदगी में, अब उसके लिए रोजे भी रख सकते हैं, फिदिया भी दे सकते हैं। एक शख्स की नीयत थी हज की और नहीं कर सका, वो नेक इंसान था, उसके पास वो सलाहियत नहीं थी लेकिन वफात हो गई, या जिंदा भी है और नहीं कर पा रहा किसी उजर की वजह से, माकूल उजर की वजह से, तो हम उसके बदले हज कर सकते हैं बशर्ते कि हमने अपनी भी पहले फर्ज वाली हज अदा की हो। ये भी सारी शर्तें हैं और ये सब फिका के मसाइल में मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे दलीलों में जो है जागने की जरूरत नहीं है। और जो उलमा तक अगर आप मेरी ये वीडियो भेज भी दें, अगर उनको ये लग रहा है कि मैं कहीं गलत बता रहा हूँ, तो वो मेरे बुजुर्ग हैं चाहे मुझसे उम्र में छोटे हों, अगर वो आलिम है माशाल्लाह और साहिब इल्म है और उनको ये महसूस होता है कि मेरी समझ कहीं गलत है, तो मुझे मेरी इसलाह कर सकते हैं और मैं इंशाल्लाह दूसरी वीडियो बना के अपनी गलती का एतराफ करके अपनी इसलाह कर लूंगा इंशाल्लाह। लेकिन मैं आप सब लोगों को ये कह रहा हूँ किसी के दिल आजारी नहीं है, मेरा मसला बिल्कुल वाजह है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफरों में सबसे ज्यादा जो मोहब्बत सबसे ज्यादा करते थे वो जो है हजरत अबू तालिब से करते थे, लेकिन आपने देखा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अबू तालिब के लिए हज किया, क्या अबू तालिब के नाम से जो है उनकी तरफ से कभी उमरा किया, या आपके जो अबू तालिब के बेटे हजरत अली रजी अल्लाह तआला को कभी कहा, या जो है दूसरे जो सहाबा हैं जो हजरत अब्बास के बेटे थे, ये भी इनके भतीजे थे, हजरत अब्बास को नहीं कहा कभी, अब हजरत जो है अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को नहीं कहा, किसी सहाबी को भी नहीं कहा कि मेरे चाचा के लिए जो है कम से कम उम्रा ही कर लो, उनके लिए कुछ दुआएं मांग लो, ऐसा कुछ नहीं हुआ। और जब नबी पाक साहब इनके लिए कितनी मोहब्बत आपके लिए थी, आपके दिल में थी इनके लिए, आखिरी वक्त तक जो है कोशिश करते रहे, लेकिन इनकी वफात के बाद जो है आपने वो ताल्लुकात नहीं किए जो एक गैर मुस्लिम के लिए नहीं करने चाहिए, जो नहीं करने चाहिए, तो आपने वो नहीं किए कभी भी नहीं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारा इस्लाम बिल्कुल वाजह है, ये जो है दीन किसी पर मुसल्लत नहीं किया गया है, सब अपनी रजामंदी से अमल करते हैं। तो जो शख्स दुनिया में इस चीज़ की अहमियत नहीं रखता, ना अल्लाह ना उसके रसूल ना कुरान ना इस्लाम, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह हमें इसका अफसोस नहीं करना चाहिए, ये उसको उसका नसीब था जो उसको मिला है, उसने अपने खुद नसीब अपने लिए जो है ये चुना है, तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। तो लिहाजा मुख्तसरन ये जवाब मेरा है कि हम किसी के इवज अगर रोजे किसी के छूट गए हैं, वो नेक इंसान था और रोजों की अदायगी नहीं कर सका, तो उसके इवज हम जो है फिदिया दे सकते हैं, या उसके जितने दिन छूट गए हैं हम उसके लिए रोजा रख सकते हैं उसकी तरफ से। और इसी तरह अगर किसी ने हज नहीं किया और वो नेक इंसान था, मर्द था या औरत थी, तो उनकी जो है अभी हयात भी है नहीं कर पा रहे लेकिन उनकी नीयत है सच्चे हैं मुखलिस हैं, तो उनके बदले हम हज कर सकते हैं। उम्रे की मेरे पास कोई दलील नहीं है, इसलिए मेरा जवाब यह है कि उम्रा करना कोई सुन्नत से साबित नहीं है। आप करना चाहें मौलवियों के फतवों से और उलमा के फतवों से तो ठीक है कर लें, अगर कोई शरीयत के अंदर वो चीज़ें करना चाहता है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की, ना आपकी ज़िंदगी में कभी ऐसा मसला किसी के सामने आया, तो अगर इस्लाम में ये मसला नहीं आया है और ये एक इबादत है, तो फिर उसमें हमें जो है ये समझ लेना चाहिए कि ये इसकी जरूरत नहीं थी इस्लाम में, वरना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से अल्लाह ताला हमसे ये काम करवा देता और हमारे लिए ये मसला एक दलील के तौर पर आ जाता हमारे सामने, तो ये नहीं है। लिहाजा वमा अलैना इल्लल बलाग, मेरा काम सिर्फ था कि आपको ये पैगाम पहुंचा दूं,
अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है कि आपको मेरा जवाब समझ में आ जाएगा और बहस मुबास मुझसे ना करें, क्योंकि मैं अब बहस मुबास के मूड में किसी से भी नहीं हूँ। जो भी अगर समझता है ठीक है, नहीं समझता मैं कहता हूँ चले, अल्लाह ताला आपको जो है खुश रखे। तो इससे मैं अपना ये जो है जवाब इख्तिताम करना चाहता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.